हेटर। बेसिकली मुझे मर्दों के ईगो का कैन मारना बहुत ज़्यादा पसंद है। और तो मतलब मेरे दोस्त कहते रहते हैं यू नो साक्षी तू बहुत लेम है लेम है। ठीक है यार, अब हूँ। वैसे मुझे लगता है ना कि मैं कभी बड़ा आदमी बन ही नहीं सकती, क्योंकि मैं कितना भी ट्राई कर लूँ, क्योंकि मैं तो एक औरत हूँ ना यार। और हमें तुम्हारी गांड मारना बहुत पसंद है। आ, तो औरत नहीं है, तू रशियन है। हाँ, औरत औरत जैसे पहले गुण है तेरे में। हाँ, पहले बोलना सीख लो, फिर हाथ में मायक पकड़ो। जहां मन हो जाए वहां गांड मत दिखाओ। हाँ।